आजकल लोग कसा हुई गज कल रिश्तेदारी में जाते वहाँ का लंबी लंबी फेंकज। अरे अपनो सब काम तो धड़के धंधा नसी चला जितना खेत छे इतना ट्रैक्टर छे इतना मोटर छे फलानो ढेकानो। और जब इनका चंदो मांगनो नहीं तो 50 रुपया दे जो अभी फाटली नोट। और गंज आरकाट तो कच का अभी उधार कर लियो। और गंज धसिया तो चंदा वाला नक देखिन घर का बांधना लगी दे। और फिर बाद में कच कही मूर्ति छोटी लाया यार प्रसाद में तुम तो खाली सूखी शक्कर धीराज के केला नहीं तो सेवफल उफल दे यार। अच्छा केरा भूखा मरेल होन तुम्हारा पास दारू पीना का पैसा छे पत्ता खेलना का लिए पैसा छे लाड़ी का मेकअप का लिए पैसा छे पर भगवान का काम का लिए पैसा नहीं है। और तुमका प्रसाद में सेवफल और केला होना।